हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप और आप देख रहे हैं टेक आउट यूट्यूब चैनल। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं पीसी बिल्ड अंडर 45,000। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे के रेड कलर का बटन से प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको पता चल जाए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. सीपीयू के लिए हमने यूज किया है इंटेल कोर i5-7400 LGA1151 सॉकेट और ये 7 जनरेशन का सीपीयू है। 66 MB कैच है और टर्बो स्पीड है इसकी 3.5 गीगाहर्ट्ज और मैक्सिमम स्पीड है 3 गीगाहर्ट्ज। और ये एक अच्छा प्रोसेसर है। इस बजट में 15,000 के अंदर आपको एक अच्छा प्रोसेसर मिल रहा है तो आप इसी तरफ जा सकते हैं। ये एक ऐसा प्रोसेसर है, ये आपके गेम्स काफ़ी चला देंगे, वीडियो एडिटिंग भी कर देंगे। इसमें आपको 4 कोर 4 थ्रेड मिल जाते हैं और ये इंटेल का है, पावर सफिशिएंट होगा इसलिए आपको ज़्यादा महंगी पावर सप्लीमेंट नहीं लेना पड़ेगा। चलते अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ जो है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड के लिए हमें चूज किया है MSI H110M Pro प्लस सॉकेट LGA1151 मदरबोर्ड। ये जो मदरबोर्ड है ये 32 GB तक की रैम सपोर्ट कर सकते हैं, मतलब कि आप इसमें 16 GB के 2 रैम लगा सकते हैं। इसमें आपको 2 रैम स्लॉट मिल जाता है और एक PCI स्लॉट मिल जाता है जिसमें आप अपना ग्राफिक कार्ड लगाएंगे, जिसमें आपको सारे ग्राफिक कार्ड चल जाएंगे ऑलमोस्ट। और जो मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ वो ग्राफिक कार्ड तो आराम से भागेगा इसके अंदर। और जो इसका प्राइस है वो है 4,000। MSI का है, ट्रस्टेड ब्रांड है, जो गेमिंग के ऊपर ज़्यादा ध्यान रखती हैं तो उसका ब्रांड है। तो आप आंख बंद करके इस मदरबोर्ड को ले सकते हैं। हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है रैम। रैम के लिए हमने यूज की है 4GB 2133 मेगाहर्ट्ज की DDR4 रैम जो है HyperX की फ्यूरी की। और जो ये रैम का प्राइस है 5,000। अगर आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हो तो एक और 4 GB की ले सकते हैं जिससे आपकी 8 GB की हो जाएगी। और ये मोर देन इनफ है अगर आप गेमिंग और एडिटिंग करना चाहते हैं। नहीं तो आप 16 GB की 8 GB की 2 भी ले सकते हैं, आपको 7 या फिर 8,000 की मिल जाएगी 8 GB की। और आप 2 लेंगे 16,000 की पड़ जाएगी, लेकिन बजट के बाहर चले जाएगा इसलिए मैं 4 GB की रैम ले रहा हूँ। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट आ जाता है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क के लिए मैंने यूज़ किया है WD की ब्लू डेस्कटॉप 1 TB इंटरनल हार्ड डिस्क। ये साटा हार्ड डिस्क सपोर्टेड है और ये काफ़ी अच्छी हार्ड डिस्क है। 1 TB की हार्ड डिस्क आपको मिल रही है 3,700 रुपीज़ की। और आप इसे भी आराम से ले सकते हैं, अमेजोन पे आपको मिल जाएगी या फिर आप इसे नेहरू प्लेस से ले सकते हैं अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो। और आप फ्यूचर में अपनी हार्ड डिस्क बढ़ा भी सकते हैं। जो हमारा मदरबोर्ड है उसमें 4-5 हार्ड डिस्क आप आराम से लगा पाएंगे साटा केबल की तरफ से। तो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है जो गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है वो है ग्राफिक कार्ड। ग्राफिक कार्ड के लिए हमने यूज़ किया है Asus का G4 GTX 1050 Ti OC एडिशन। ये GDDR5 है, 4 GB है और ये काफ़ी अच्छा है 14,000 बजट में। आपको 1050 Ti OC एडिशन, ये जो बजट गेमिंग के लिए करना चाहते हैं उसके लिए बेस्ट ये ग्राफिक कार्ड मिल जाता है आपको। आप इसको आँख बंद करिए और नेहरू प्लेस से लीजिए, वरना आप इसे अमेजोन से भी ले पाएंगे आराम से। अमेजोन से लेंगे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर सेल वेल चल रही है तो, नहीं तो आप नेहरू प्लेस से ही ले सकते हैं। कैबिनेट के लिए हमने यूज़ किया है BBC हैवी गेमिंग कैबिनेट विद 3.0 USB विदाउट पावर सप्लाई। पावर सप्लाई इसमें नहीं दी गई है, मैं आपको आगे उसके बारे में बताऊंगा। और जो ये गेमिंग कैबिनेट है, अगर मैं आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आपको कैबिनेट चाहिए तो आप सेकेंड हैंड ले सकते हैं, क्योंकि आपको भी बाहर इससे सस्ता मिल जाएगा गेमिंग कैबिनेट सेकेंड हैंड। अगर आप नेहरू प्लेस से लेना चाहते हो वहाँ से ले सकते हैं, नहीं तो आप नियर कंप्यूटर शॉप से भी जाके ले सकते हैं, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। नहीं तो बस आपको भरने से मतलब है या फिर आपको कोई अच्छा चाहिए तो आप और भी महंगा ले सकते हैं, सर्कल या फिर बाकी इन सब का, अगर आपको बजट 50,000 है तो। चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ जो है पावर सप्लाई। जैसे मैंने आपको बताया पावर सप्लाई हमें अपने कैबिनेट के साथ नहीं मिल रही, तो हमें पावर सप्लाई मिल रही है कोरसैर की तरफ से 450 वाट की पावर सप्लाई जो है हमारे CPU के लिए, हमारे जो पूरे सिस्टम के लिए पावर देने के लिए काफ़ी सफिशिएंट है। और आप इसे आराम से ले सकेंगे, ये आपको पड़ जाएगी 2,800 रुपीज़ की। और ये जो मोर देन इनफ है क्योंकि हमने यूज़ किया है इंटेल का प्रोसेसर जो पावर सफिशिएंट है और पावर बचाएगा, इसलिए 450 वाट हमारे सिस्टम के लिए काफ़ी है। अगर आप चाहे तो 300 वाट भी ले सकते हैं, आपको सस्ती मिल जाएगी 800 रुपीज़ की आई वॉल की। लिंक डिस्क्रिप्शन में उसका भी आप जाके ले सकते हैं। बाकी सारे प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप पढ़ सकते हैं, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। और बताइए दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइए। और कुछ सुझाव या कुछ भी आपको बताना है कि और भी PC बिल्ड करिए, कुछ पूछना है तो कमेंट कर सकते हैं।
तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो चलेगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आपको और भी ऐसी वीडियो देख रही है तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए, धन्यवाद। वंदे मातरम।